कोई करता है तो सरकार ने क्या कार्रवाई की मस्जिद में घुसने की बात करने से पहले ये जो विधायक है उसने अपने नेता से कहना चाहिए पहले पाकिस्तान में घुसिए पहले पाकिस्तान में घुसिए और आतंकवाद के खिलाफ जंग छेड़िए आज भी जम्मू में अपने आर्मी बेस पर हमला हुआ है अगर ये पाकिस्तान और हमारे एक जवान शहीद हो गया है ये दस दिन की शहादत चल रही है हमको लड़ना है तो ये लोगों से लड़ना है ये छुटपुट लोग हैं गांव में जाकर भाषण देते हैं ये दंगे भड़काना चाहते हैं इस राज्य में इस राज्य में आग लगाना चाहते हैं अपने आप को ये नेता मानते हैं ना हिंदुत्ववादी छत्रपति शिवाजी महाराज का अपमान अपने गाँव में हुआ है घर के सामने हुआ है आपके नाक के सामने हुआ है और आप ये दंगाई की भाषा करते हो जाइए ये आंख है ना चाइना को दिखाइए जो चीन अंदर घुस गया है हमारे देश में बीजेपी वाले ये जो आंख है ना पाकिस्तान को दिखाइए कि जम्मू कश्मीर में दर दिन नए आतंकवादी हमला कर रहे हैं उनकी बात सही है बघा हे भारतीय जनता पक्षाचे जे लोक आहेत त्यांना या देशामध्ये राज्यामध्ये दंगली पेटवायचे आहेत खरं म्हणजे ट्रेन मधला जो प्रसंग आहे की एका वृद्ध इस्माकडे जो मुसलमान असेल त्याच्याकडे गोमांस असावं या शंकेतून त्याला मारण्यात आलं खरं म्हणजे भारतीय जनता पक्षाची जिथे जिथे राज्य आहेत त्या प्रत्येक राज्यामध्ये खुले आम गोमांस विक्री सुरू आहे मग गोवा असेल ईशान्य रा राज्य असतील आणि तिथे भाजपचे मुख्यमंत्री आहेत तिथे खुले आम गोमांस विक्री आहे आणि भाजपच्या काळामध्ये गोमांस सगळ्यात जास्त एक्सपोर्ट झालेला आहे आणि गोमांस बीफ एक्सपोर्टर्सकडून भारतीय जनता पक्षानं सगळ्यात मोठा निवडणूक निधी घेतलेला आहे अशा लोकांना एका वृद्ध माणसाला गोमावून त्याच्याकडे असावं या शंकेतून मारावं हे बरोबर नाही सुप्रीम कोर्टचे से मैं सहमत हे बुलडोजर एक नौटंकी है राजनीतिक नौटंकी है अपने आप को हिंदुत्ववादी बताने के लिए ये बुलडोजर चलाते हैं लेकिन बुलडोजर चलाने की नौबत अब आएगी तब सबसे पहले ये बीजेपी के लोगों के ऊपर बुलडोजर चलेगा ये लोगों ने इतने कांड और अपराध करके रखे हैं इतने गैरकानूनी काम किए हैं मुझे लगता है अगर बुलडोजर चलना चाहिए तो उनके ऊपर चलना चाहिए तो राणागा। तो राणागा। तो राणागा।

हा कोर्टाचा अवमान ठरेल जर ती यादी बदलली गेली तर राज्य घटनेचा आणि तो आमच्या संविधानाचा सगळ्यात मोठा अवमान ठरेल